अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि टाइपिंग टेस्ट के हवाले से कि जो कि टाइपिंग टेस्ट होता है कंप्यूटर ऑपरेटर का या डेटा एंट्री कंप्यूटर ऑपरेटर क्लर्क, तो स्टेनोग्राफर वगैरह, स्टेनोटाइपिस्ट, तो ये टेस्ट किस तरह लिया जाता है, ये हम इस पर बात करेंगे, चेक करवाते हैं। ये एक टाइपिंग मास्टर ऐप है, तो ये आप किसी भी अपना जो कंप्यूटर वाले हैं वहाँ से आप डाउनलोड करवा सकते हैं। ये टाइपिंग टेस्ट है। इस यहाँ से ये पैराग्राफ्स हैं, तकरीबन 20-21 हैं। यहाँ से कोई भी जो टेस्ट होता है वो टेस्ट वाले पैराग्राफ दे सकते। तो हम आज एक ये करते हैं, बिहाइंड द स्कैन, ये करते हैं टेस्ट। ये टाइम होता है 5 मिनट का टाइम होता है टेस्ट का। तो ये पैराग्राफ है, इसको हम शुरू करते हैं। शुरू करने लगे इसको।
तो ये अब मुकम्मल हो गई है, 5 मिनट हो गए इसके। तो ये हम चेक करते हैं कितनी स्पीड आई है। तो ये हमने जी ये स्पीड आई है 33 की। ये 5 मिनट की हमने की है, तो इसकी जो ग्रॉस स्पीड है ये 36 आई है, तो जो गलतियां निकाल कर आई है वो 33 आई है। एक्यूरेसी ये है 93%। तो ये हमने जी ये पैरा किया है। तो ये अगर आपका टेस्ट है तो अगर 25 स्पीड आपकी टेस्ट में मांगी गई है तो कम से कम आपकी 30-35 होनी चाहिए। अगर 40 मांगी गई है तो 50 होनी चाहिए। ये भूल मत करें कि आप समझें कि अगर आपकी स्पीड वहाँ आपने 30 देनी है तो आपकी 30 ही है, तो आप कहेंगे वहाँ 30 निकल गई। ये मुश्किल है। कम से कम 3-4 पॉइंट जो स्पीड वहाँ जब हम टेस्ट देते हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो जाते हैं, जिसकी वजह से थोड़ी स्पीड 2-3% जो या ये पॉइंट कम रह जाती है। तो इससे आपको जब भी आप टेस्ट दें, जितनी आपसे स्पीड मांगी गई है, मसलन आपसे स्पीड 25 की मांगी तो आपकी कम से कम 30-35 होनी चाहिए।